दो साथ चिकन दो है एक चिकन मसाले वाली और चेक ले लो भाई एक चिकन मसाले वाली चेक चिकन कितनी बता दी चिकन मसाला ये तीन करना मसाला चेंज कर देना चलो भाई तीन एक चलो भाई एक तीन है बहुत बढ़िया हॉट हॉट चार चार अलग कर दे हाँ तीन डबल लगा वीडियो ले गया यार हमारे हाथ से वापस नहीं आएगी जब बस हो गई आलू वाले यार शादी जो मसाले वाली है शादी तो नहीं है शादी देख शादी जो है बिल्कुल ना होने देता है क्या चक्कर है पंखा चल रहा है एक बीफ बिरयानी लगा भाई एक चिकन बिरयानी बीफ बिरयानी बोल दिया भाई चले नहीं भाई बोले मसाला चाहिए मसाला एक चिकन बिरयानी दे दे गरम डालना नॉर्मल मेरा भाई हां ये लो पांच मसाले वाली चावल ज़्यादा कर ये डबल में चावल यार थोड़े ज़्यादा कर दे मेहरबानी कर अच्छा भाई डबल है दो ये हाँ इधर दो चिकन लगा इसमें दो चिकन चिकन दो मसाले वाली कर देना एक चिकन दो साथ ही एक चिकन है दो आलू वाले आलू डाल देना
क्या हुआ? कौन ले गया? इसमें थोड़ा सा ना गरम चावल डाल मसाले वाले, एक चिकन बिरयानी लगा दिए, एक चिकन पार्सल कर दे। एक चिकन में मसाला कम कर।